ऊपर का भी दिखा दो एक बार। सारा खोल के रख दो। देखो स्लाइडिंग चला। अंदर का पहले दूसरा चला। ये वाला खोल। इसमें भी जो खाली है इसमें शीशा लगना है ना, तो शीशे का नाप कौन देगा? वो शीशे वाला खुद आके लेगा। लेकिन इसको फिक्स कैसे करेगा शीशा वो बीट के लिए? ना प्लास्टिक का। अच्छा वो जॉइंटर जो आता है साइड पे सपोर्टर है। ऊपर वाले में भी हैंडल लगना ना, शॉकर भी लगना ना। चलो अच्छा।